नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम देवजी बतवार है और मैं स्लीपेस वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड का डायरेक्ट सेलर हूँ। और आज हम पोरबंदर में बहुत शानदार अस्थमा का रिजल्ट मिला है। सर से जानते हैं। सर, आपका नाम? ज्ञानजी भाई पिछाजी भाई मकवाना, रहवासी राणाओ पोरबंदर। ठीक है सर, आपको क्या प्रॉब्लम थी? मेरे को अस्थमा, एलर्जी, श्वास की प्रॉब्लम थी। ठीक है, श्वास की प्रॉब्लम थी। सर, आपने आगे कहाँ कहाँ पर इलाज किया था? हमने सिविल हॉस्पिटल अहमदाबाद, जामनगर आयुर्वेदिक हॉस्पिटल, गुलाब कुंवर आयुर्वेदिक हॉस्पिटल और पोरबंदर राणावाव सारे डॉक्टर, एमडी डॉक्टर के पास इलाज किया था। ठीक है सर, उससे आपको कुछ फ़ायदा मिला? जहाँ तक मैं दवा लेता था तब तक ये अच्छा हो जाता था। श्वास का रोग और अस्थमा का रोग। आपने प्रोडक्ट के बारे में क्या कहना चाहते हो? प्रोडक्ट के बारे में मैं ऐसा बताता हूँ कि जो ये दवा हमने फौजी आदमी और ज्योति बटवार और आप लोग ने दी थी, वो दवा बहुत अच्छी है। थोड़ी सी महंगी है, मगर जो दवा महंगी है वो रिजल्ट जैसे रिजल्ट आता है तो महंगी नहीं लगती। क्योंकि आज डॉक्टर की फ़ी 500-1000 विजिट फ़ी और 1500-2000 की दूसरी एलोपैथिक दवा लेके भी जो अच्छा नहीं होता, तो ये दवा लेके हमने बहुत अच्छा रिजल्ट पाया है। ठीक है, सर ने हमारी पान तुलसी, इम्यूनोडॉग और कफ डॉग यूज़ करके वो बहुत शानदार रिजल्ट मिला है। तो मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ मिस्टर संजीव सर का कि इतनी शानदार प्रोडक्ट बनाई। धन्यवाद। मैं भी संजय सर का और बटवार बहन भाई का धन्यवाद बोलता हूँ। और ये दवा मैंने जो ली और मैं अच्छा हो गया, तो आप भी अच्छा हो सकते हैं। धन्यवाद। धन्यवाद।